हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, राम राम, आदाब, सत श्री अकाल। दोस्तों, मार्क्स विंटेज में आपका स्वागत है। मार्क्स विंटेज में आज आपके लिए एक स्पेशल चीज़ जो कि ब्यूटीफुल, बहुत ही सुंदर दिखने वाला यामा का नेचुरल साउंड स्टीरियो एम्पलीफायर AX396। अब देखिए कितना ब्यूटीफुल पीस है, एकदम शानदार। इसका कलर दोस्तों न तो आपको सिल्वर दिखेगा और न ही आपको ग्रे कलर लगेगा। एकदम ग्रे और सिल्वर का कॉम्बिनेशन है। देखिए ये ग्रे सिल्वर कलर है, बड़ा ही शानदार कलर है दोस्तों इसका। मेरे को भी पर्सनली बहुत ही अच्छा लगा ये देखिए इसके ऊपर की कंडीशन, और कंडीशन बड़ी प्यारी कंडीशन है दोस्तों। ये देखिए इसके अंदर भी ऑप्शंस दिए होते हैं। इस साइड से और ये इस साइड से। चारों तरफ से अच्छी कंडीशन है। अब आपको इसकी बैक साइड दिखाते हैं। तो लीजिए, तो दोस्तों ये है इसकी बैक साइड। बैक साइड भी देखिए, पीछे से भी एकदम शानदार, कहीं स्क्रैचेस वगैरह नहीं है। यहाँ पे दोस्तों फोनो लगता है, रिकॉर्ड प्लेयर, इधर ग्राउंड की वायर, CD DVD का इनपुट इधर दिया है, ट्यूनर, टेप इन और आउट, और MD इन और आउट। यहाँ पे ऑक्स का एक्स्ट्रा दिया है। इधर यहाँ के ब्रांडिंग दिए हैं दोस्तों, यामाहा मॉडल नंबर AX396, जो कि मेड इन मलेशिया है दोस्तों। यहाँ पे स्पीकर A और ये B का कनेक्शन दिया है। इसमें आप 6 ओम से 12 ओम्स तक कोई भी स्पीकर चला सकते हो, और 4 to 8 ओम्स में सेलेक्टर भी दिया है। 6 to 12 ओम इधर और 4 to 8 ओम्स इस साइड में। यहाँ पे अनस्विचेस दिए हैं, 100 वाट मैक्स। ओके, यहाँ पे पावर कोड है। तो चलिए अब आपको हल्की सी इसकी परफॉर्मेंस भी दिखा देते हैं। बेस, ट्रेबल, बैलेंस, कुछ भी सही पर ये मेरे पूरा के दिया। Love is a battle। तो देख लिया दोस्तों आपने इसका परफॉर्मेंस। रियली ग्रेट साउंड है इसका, ब्यूटीफुल साउंड विथ ब्यूटीफुल सिस्टम। रियली ग्रेट सिस्टम है दोस्तों ये, और दिखने में भी बहुत ही खूबसूरत है। अब आते हैं इसकी प्राइस पे दोस्तों। जिसको भी ये बाय करना है, ये आपको केवल 17,000 में मिल जाएगा। 17,000 में आप इसको बाय कर सकते हो। जिसको भी बाय करना है आप मुझे कॉल या मैसेज कर लेना, नंबर स्क्रीन पे दे दूंगा मैं।
ओके, तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।